दोस्तों स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और अब भाई आज हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं गोवो वर्सेस बोट। और गोवो का मॉडल है 900 और बोट का मॉडल है 1550 प्रो, जो कि लेटेस्ट प्रोडक्ट है बोट की तरफ से। और हम सही बताएं तो भाई मेरे को अच्छा लगा है 1515 प्रो। एक मतलब एक अच्छा एक्सपीरियंस देता है। और हम सबको पता है भाई गोवो, तो भाई गोवो ये बेस वगैरह एकदम धरती फाड़ देता है। तो सबसे पहले हम सेम फॉर्मेट रखेंगे। और भाई मैंने लास्ट टाइम अपलोड करा था, कह रहे यार फुल वीडियो भाई यार, मतलब पता नहीं तुम चाह के भी नहीं समझना चाहते। उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ मैं, जो मतलब चाहते हुए भी नहीं समझते, या फिर उनकी थोड़ी सोच मतलब समझ कम है। और एक बंदा बोलता, कह रहा भाई तुम कैसे गाना बजाते, सर दर्द हो जाता है। तो भाई जो बात है ना, गाने मैं ऐसे बजाता हूँ जिससे वूफर की मतलब पता लगे क्या पावर है क्या नहीं है। अब ये सॉफ्ट गाना बजा दूंगा तुम्हें क्या पता लगेगा, फिर तुम मेरे को बोलोगे बेस टेस्ट कर दो। अब ये लगा लो साउंड प्लस बेस टेस्ट दोनों है ये। भाई इतना भाव खाते हैं ना कई बंदे, उनको तो रिप्लाई देना ही बंद करना पड़ेगा। तो भाई स्टार्ट करते हैं पहला गाने से। भाई ये वॉल्यूम थी 15 पे, अब मैं करूंगा इसको 25 पे, सिर्फ इस गाने के लिए, ठीक है। क्योंकि अभी रात के बज रहे हैं 10, ठीक है। और रात को मैं गाने तेज बजाता नहीं हूँ, मैं तो दिन में भी नहीं बजाता यार, रात तो बहुत दूर की बात है। तो भाई स्टार्ट करते हैं पहले गाने से अपने, पहले ने मतलब 25 के वॉल्यूम पे जो मैं बताता हूँ। ये अल्टीमेट गाना भाई, ये ना औकात पता कर देता है वूफर की। और यार इसके तो गोवा वाले की तो इतनी बार पता लग गई ना, सिस्टम हिला देता भाई, सिस्टम हैंग हो जाता है इससे। अब सुनाता हूँ 25 पे। उफ भाई कसम से यार, बहुत ही अजीब सी मतलब इसकी यार बेस की फ्रिक्वेंसी और इतनी पसंद है ना। और ये साउंड बार तो कुछ अंधा ही लाउड हो जाता है। सॉरी फ्रेंड्स, माफ़ करना मेरे को, मैं एक काम करूँगा। और हाँ, मैं ये पूरे गानों की ना एक ऑडियो क्लिप है जो जी ड्राइव पे अपलोड कर दूंगा। तो वहाँ से तुम्हें बिल्कुल आइडिया लग जाएगा, वहाँ पे कॉपीराइट क्लेम का भी खतरा नहीं है। और तुम भाई अपना अपना फुल गाने सुन के एंजॉय कर सकते हो वहाँ उस। और सबसे बढ़िया बात, उसमें बॉलीवुड गाने भी रहेंगे, तो समझ सकते हो ना। तो भाई देखो यार, साफ बता रहा हूँ मैं, लाउडनेस में तो ये 1515 प्रो से बहुत ऊपर है, क्योंकि ये है 200 वॉट्स, वो है 160 वॉट्स। और मेरे भाई का नाम भूल गया, फ्लिक्स कुछ करके गेमिंग करके, वो भाई बोट के फ़ैन है, कुछ बंदे गोवो के फ़ैन है, कुछ सोनी के होते हैं। तो भाई सब अपनी कंपनी को पसंद करते हैं। और भाई तुम्हारा भाई है न्यूट्रल आदमी एकदम, मेरे को जो प्रोडक्ट अच्छा लगता है मैं उसी की तारीफ़ करता हूँ। और मैंने भाई अब 1515 प्रो की भी तारीफ़ करी है भाई, तब नहीं बोला यार किसी ने मेरे को कि तू बोट से पैसे खा के बैठा है। गोवो से तारीफ़ करने के बाद मेरे को बोला इतनी वीडियो बना दी। भाई मैं तो अपना कंटेंट बना रहा हूँ, ठीक है। प्रोडक्ट अभी तक इससे ये भी तो पता लगता है कि हाँ भाई चल रहा है। और भाई लोग कहते हैं वॉल्यूम अभी इसकी 25 पे है, अब 26 पे है।
अब मैंने वॉल्यूम इसकी मैक्स कर दी मूवी देखने के लिए, ठीक है। चलो समझ ले, मैंने हम मूवी देख रहे हैं। चलो अब एक काम करो, अब तुम ये सोचो कि भाई तुम घर पे बैठे हो अपने भाई बहनों के साथ या फिर कजन्स के साथ, ठीक है, और तुम्हें मूवी देखनी है और तुम्हें फुल मज़े लेने हैं मूवी के। तो उसी हिसाब से हम ये टेस्ट कर रहे हैं कि हाँ भाई मूवी देख रहे हैं, कैसे एक्सपीरियंस आएगा इसका। मेरे को ये देखना वूफर मतलब बेस उठाता नहीं उठाता। तो भाई वैसे मूवी देख रहे हैं, ठीक है। अब मेरे को पता क्या लगा कि मूवी के मामले में एक कमी लगी मेरे को, ये मूवी के मामले में थोड़ा लाउड कम है। गानों में तेज है लेकिन मूवी की जो साउंड्स उठाता ना कम है, बेस ज़्यादा आती है, बेस ओवर पावर कर देती है थोड़ी साउंड्स को। अब यार हेरा फेरी से पता लगा है, उससे ज़्यादा डायलॉग तो यार किसी मूवी में है ही नहीं। अब जैसे इसको VLC में ऐड करते हैं, हे भगवान तेरी लीला अपरंपार है। इस घर में ड्राइवर, माली, बावर्ची सभी सेट है। नहीं तो भाई देख सकते हैं हमने बोट और एन 15 प्रो को, नहीं सॉरी, तो भाई देख सकते हैं हमने बोट अवंते बार 1550 प्रो को कनेक्ट कर दिया और वॉल्यूम भाई मैंने सीधा कर दी मैक्स। और इस हम जो टेस्ट है इसको ना रिवर्स स्टाइल में करेंगे भाई ने, ठीक है। अब इसको प्ले कर रहा हूँ। तो कोल्हापुर में जाके सुखाने का इधर नहीं। अरे बाबा धोती कोल्हापुर में सुखाएगा तो इधर क्या पहनेगा? तोड़ दिया कि जो गोवा वाला मेन उसको कह सकते हैं हम भाई म्यूजिक साइड ज़्यादा, मतलब उसका साउंड ट्यूनिंग है। और ये अपना है जो बोट वाला म्यूजिक साइड भी है लेकिन इतना नहीं है, लेकिन मूवीज एंजॉय करने के लिए अच्छा है। और जिसको भाई वो एकदम हैवी म्यूजिक लवर है वो तो भाई गोवा ले सकता है आराम से। मूवी भी इंजॉयबल है लेकिन थोड़ा फर्क तो है भाई दोनों की ट्यूनिंग में। अब जैसे आपने सुना ही होगा इसमें, अरे ये वाली मूवी होगी भूत वाली चलाते हैं। Judy? Judy?